as compared to any rider or a driver? Yeah, right. So we are getting a lot of response in this, which is good. और इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे. So now I would like to hand over this presentation to Deeksha, and Deeksha will take over from now onwards. Yeah, right. So we are getting a lot of response in this, which is good. और इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे. So now I would like to hand over this presentation to Deeksha, and Deeksha will take over from now onwards. Yeah, right. So we are getting a lot of response in this, which is good. और इसके बारे में हम आगे भी बात करेंगे. So now I would like to hand over this presentation to Deeksha, and Deeksha will take over from now on. I think there is some connection issues with Deeksha, so I think I should start it. So why this webinar? Actually, the thing is कि pedestrians और road safety उतनी ही important है जितनी कि कोई और precautions जो हम लेते हैं. So रोड सेफ्टी और पेडेस्ट्रियन सेफ्टी दोनों आपस में साथ में बहुत जरूरी होती है. सो एज आई मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्लाइड, देयर आर वेरियस इम्पॉर्टेंट वेज कि क्यों हमारे लिए रोड सेफ्टी इतनी इम्पॉर्टेंट है. द फर्स्ट वन इज रिड्यूस द रिस्क ऑफ रोड एक्सीडेंट्स एंड रोड साइड इंजरीज. As you all know that road accidents majorly occur and give to fatal injuries just because when the driver is unable to hold on to what he is thinking. Like अगर आप कहीं ड्राइव कर रहे हैं या अगर आप कुछ भी फोकस नहीं कर पा रहे हैं अपने सेंसेस पे, तो ऑब्वियस ही बात है कि आप किसी ना किसी इंजरी को कहीं ना कहीं फेस कर सकते हैं. सेकेंड इज अवेयरनेस. दिस इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू कन्वे, दैट अवेयरनेस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टास्क फॉर रोड सेफ्टी. बिकॉज अवेयरनेस होती है लोगों में, बट नेग्लिजेंस उससे कहीं ज्यादा होती है. ऐसा आई थिंक हम सबका मानना होगा दैट वी ऑल आर अवेयर अबाउट दिस रोड सेफ्टी रूल्स एंड ऑल द ट्रैफिक रूल्स, बट कहीं ना कहीं हमारे पास भी ऐसी हमने ऐसा कुछ चीजें देखी होंगी या फेस की होंगी जस्ट बिकॉज वी वर नेग्लिजेंट एट सम पॉइंट. द थर्ड वन इज द ड्राइविंग मिस्टेक. कुछ लोग होते हैं जो रोड सेफ्टी रूल्स को फॉलो ना करते हुए या साइन बोर्ड्स को ना समझते हुए दे मेक ड्राइविंग मिस्टेक्स लाइक हैविंग ड्रिंकिंग अल्कोहल और स्मोकिंग और नॉट वेयरिंग सीट बेल्ट्स, व्हिच आल्सो लीड्स टू दीज रोड एक्सीडेंट्स. द नेक्स्ट वन इज द लीडिंग कॉज ऑफ डेथ. That means all these measures, if you do not take care of all these measures, you are already prone to these accidents and may cause to fatal injuries or even death. So moving on to the next slide. Distractions while driving. There have been various distractions while we drive. The first one is the visual distraction. Visual distractions start with your eyes, like when you are driving and you are not particularly focusing on where you are going, and you just hit a lamp or something. So that causes for a visual impairment or distraction. Then the next one is a physical distraction. A physical distraction starts with taking your hands off the wheel, like having hunching. वीडियो की वजह से मैं बंद करती हूँ एक मिनट. सो दैट कॉजेस फॉर अ विजुअल इंपेयरमेंट और डिस्ट्रैक्शन. एंड द नेक्स्ट वन इज द आई डोंट नो ये फिजिकल डिस्ट्रैक्शन स्टार्ट यू टेकिंग योर हैंड्स ऑफ द व्हील लाइक हैविंग द विजुअल डिस्ट्रैक्शन. विजुअल डिस्ट्रैक्शन स्टार्ट विद योर आईज लाइक व्हेन यू आर ड्राइविंग एंड यू आर नॉट पर्टिकुलरली फोकसिंग ऑन वेयर यू आर गोइंग. आई डोंट थिंक सो आई थिंक वो वीडियो की वजह से मैं बंद करती हूँ एक मिनट. फॉर समथिंग सो दैट कॉजेस फॉर अ विजुअल इंपेयरमेंट.
इट्स ओके राइट नाउ यार. ओके सो आई वाज टॉकिंग अबाउट द डिस्ट्रैक्शंस. एम आई ऑडिबल क्लियरली? यस मैम. ओके थैंक यू फॉर द एक्नॉलेजमेंट. So I was talking about the physical distraction. Physical distraction starts with taking your hands off the wheel. It just starts with taking your hands off the wheel. Like most of the teenagers do, what they do is just because क्योंकि उन्हें दिखाना होता है या उनको showcase करना होता है कि हम कितने strong हैं, they just use hands and even just remove their hands off their bike or something. So it actually leads to accidents. And the third one is the mental distraction, thinking about something else while driving and all those things that I told. About a number of passengers that a vehicle can carry. But as you can see in this picture, there have been instances where passengers are just being stacked upon each other and they travel like this only, which leads to accidents and other issues. So moving on, if we talk about the pedestrian safety, so everyone has different preferences when it comes to transportation, but at one time or another everyone is a pedestrian. With this we all agree, right? Unfortunately, there was more than 3% increase in the number of pedestrians killed in traffic crashes in and over 40% of the accidents account for pedestrian fatalities, which is really a huge percentage, guys. और जैसे कि हमने कुछ देर पहले पोल किया था कि क्या पेडेस्ट्रियन की वल्नरेबिलिटी भी उतनी ही है जितनी एक ड्राइवर या राइडर की है, तो जी हाँ, आप सबने जिन्होंने भी यस कहा था, जी हाँ, पेडेस्ट्रियन भी उतने ही वल्नरेबल होते हैं जितना कि कोई और, बिकॉज दे डू नॉट हैव एनी सेफ्टी इक्विपमेंट्स. So NHTSA, which is the National Highway Traffic Safety Administration, or better be known as, I would repeat, it's National Highway Traffic Safety Administration, has raised awareness about the dangers to pedestrians by providing safety tips, educational material, and other resources. You can even go through their site for more details on pedestrian safety, and the link is www.nhtsa.gov or www.safercar.gov, which will update you about various safety measures. So, before moving on towards the next slide, which is the safety of our pedestrians, मैं सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है? हेलो मुस्कान. हाँ जी. हेलो. ओके. हेलो. आई थिंक उसकी वॉइस प्रॉब्लम है. मुस्कान आप स्लाइड दिखाएंगे प्लीज? हाँ जी, मैंने प्रेजेंट कर रखा है, आपको दिख रही है? हाँ जी. हाँ जी, तो फिर इसी पेडेस्ट्रियन सेफ्टी के लिए मैं बोल रही थी, देन आई लेट यू नो. ओके सो नेक्स्ट मूविंग ऑन
टुवर्ड्स द स्लाइड. मैं आप सबसे ये पूछना चाहती थी कि जैसे पेडेस्ट्रियन सेफ्टी है वो हमारे लिए है, बट आपको क्या लगता है कि आपकी खुद की सेफ्टी के लिए एज पेडेस्ट्रियन क्या मेजर्स हम ले सकते हैं जस्ट टू बी सेफ ऑन रोड्स? तो आप कमेंट सेक्शन में अपना रिस्पॉन्स दे सकते हैं. आदर्श जैन ने भी लिखा है कि लॉकडाउन में बहुत सारे ऐसे लेबरर्स हुए हैं जो रोड से ट्रैवल करते हुए मतलब उनको इंजरीज हुई हैं. या दैट्स ट्रू, दैट्स व्हाई हम ये रोड सेफ्टी का अवेयरनेस प्रोग्राम कंडक्ट करवा रहे हैं. हाँ जी. और आप कैसे समझ सकते हैं कि पेडेस्ट्रियंस जो हैं वो सेफ कर सकते हैं अपने आप को, या फिर आप खुद को सेफ रख सकते हो अगर आप बाय रोड क्रॉस कर रहे हो तो? या दैट्स अ नाइस ऑप्शन, यूज ज़ेब्रा क्रॉसिंग. या सेफर साइड इज आल्सो गुड ऑप्शन. या लेफ्ट राइट लेफ्ट रूल, अवॉइड जे वॉकिंग, गुड. केयरलेस यूज ऑफ फोन्स, फुटपाथ. ओके, सो वी हैव गॉट रियली नाइस रिस्पॉन्सेज ऑन दिस. And now we would discuss about the golden rules of the pedestrians. The first one, as you said, is to be alert. Don't be distracted by electronic devices. हमने अक्सर ये देखा है कि हमारे parents होते हैं, हमारे teachers होते हैं, वो हमें हमेशा बोलते हैं कि earphones और phones का use कम से कम करो जब आप road पे होते हो, because this may lead to more fatal injuries, and that's true. और इसीलिए हमने रिसर्च भी की थी इस बारे में. और टीनेजर्स और जो भी यंग जितने भी लोग होते हैं, क्योंकि वो अटेंशन नहीं देते हैं अपने आसपास सराउंडिंग की तरफ और एक जगह कंसंट्रेशन करते हैं, इसलिए उनके एक्सीडेंट्स का रेशियो भी लगातार इंक्रीज हो रहा है. दैट्स व्हाई वी से दैट इट्स नॉट दैट इफ यू लिसन टू ऑल दीज थिंग्स यू वॉन्ट get to your point या or your destination. अगर आप इसके बिना भी अपने destination पर पहुँच सकते हैं और वो भी safe तरीके से, so you can get my point in this way. And the next one is be predictable. Follow the rules properly and pay attention to signs and signals. There have been various zebra crossing signs on road, but बहुत सारी ऐसी जगह हैं इंडिया में जहाँ पर हम सबने देखा हो कि zebra crossing है ही नहीं. तो उस time पर क्या किया जाए? उस टाइम पे अभी हमारे कमेंट्स में हमने सुना कि लेफ्ट राइट लेफ्ट रूल को फॉलो करें. ये एक सबसे अच्छा रूल होता है किसी भी ट्रैफिक ओरिएंटेड रोड पे क्रॉस करने में, या फिर कहीं पे भी अगर आप फंस गए हो तो उसमें भी पहले लेफ्ट देखना, राइट देखना और फिर लेफ्ट देखकर रोड क्रॉस करना. और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ऑनकमिंग ट्रैफिक पे अपना ध्यान रखना है. थर्ड वन इज वॉक ऑन साइडवॉक्स. ये भी हमने अभी सुना कि साइडवॉक्स पे वॉक करना भी उतना ही जरूरी है एज कम्पेयर टू रोड पे वॉक करना, क्योंकि ये आपको ज्यादा एक्सीडेंट्स या उससे बचा सकता है. एंड यूज ऑफ सबवेज टू क्रॉस रोड्स. एंड वन मोर थिंग इज वॉच फॉर कार्स एंटरिंग और एग्जिटिंग ड्राइवर वेज और बैकिंग अप इन द पार्किंग लॉट्स. पार्किंग लॉट्स वगैरह के भी हमने बहुत सारे ऐसे एक्सीडेंट सुने हैं जहाँ पे ड्राइवर की गलती होती है, बट अलर्टनेस की वजह से जो बाकी लोग होते हैं उनको भी फेटल इंजरीज फेस करनी पड़ती है. सो द नेक्स्ट थिंग इज इफ यू टॉक अबाउट द राइट्स ऑफ द पेडेस्ट्रियन. हम जानते हैं इनके बारे में, मतलब बहुत कम लोग हैं जो इस चीज के बारे में जानते हैं, बट हमें ये चीज़ें कहीं सुनने को भी ज़्यादा नहीं मिलती है. इसीलिए दैट्स व्हाई आई हैव टेकन दिस एज राइट्स ऑफ द पेडेस्ट्रियन, सो दैट दे शुड ऑल्सो नो अबाउट व्हाट आर द राइट्स दे कैन हैव इन ऑर्डर इफ दीज कंडीशंस, इफ दे फेस दीज काइंड ऑफ कंडीशंस. सो द फर्स्ट वन इज द इंडियन पीनल कोड एक्ट 1860. अंडर द सेक्शन ऑफ 1979 279, 304, 336, 37 and 38, it protects the public rights. That means it protects the pedestrian if any fatal injury or accident take place,
And the second one is the Section 138 clause, H and I. It empowers the state government to prevent motor vehicles from using pavements for driving or parking. The next one is the rule of the road regulation, 1989, that states that it is the duty of the driver to slow down near the pedestrian crossing, and no driver can park motor vehicles near a traffic light or a pedestrian crossing. And the third one is motor vehicles are not allowed to drive on the footpaths or cycle lane. But actually, कितने ऐसे लोग हैं जो इन रूल्स को फॉलो करते हैं या इन राइट्स को समझते हैं? हमने ये अवेयरनेस बेसिकली कंडक्ट ही इसलिए कराई है ताकि चाहे वो पेडेस्ट्रियन हो, चाहे वो ड्राइवर हो, चाहे वो राइडर हो, उन सबके लिए इम्पोर्टेंट है कि वो रोड सेफ्टी के रूल्स को फॉलो करें, पेडेस्ट्रियंस को ध्यान में रखते हुए ड्राइव करें ताकि कम से कम फेटल इंजरीज हो. एंड दैट्स व्हाई हैक स्लैशर्स एंड क्यूरियस कोडर्स आर वर्किंग टुवर्ड्स दिस प्लेटफॉर्म अलॉन्ग विद इंडियन रोड सेफ्टी कैंपेन एंड आई सेफ. सो थैंक यू, दिस वॉज ऑल फ्रॉम माई पार्ट. Moving on to you, Deeksha. Can you share my slides? So, अभी तक आपको मुस्कान ने बताया कि पेडेस्ट्रियन सेफ्टी क्या है और उसके रूल्स क्या है, और वो मुझे श्योरली पता है कि आपको समझ भी आ गए होंगे. तो आपको सेकंड टॉपिक में समझाऊंगी रोड सेफ्टी. रोड सेफ्टी हमारे लिए इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है, हमें मतलब हम जैसे समझते हैं कि आधा थोड़ा सा ज्ञान ले लो तो उससे भी चल जाता है, या फिर हमने ज्ञान ले रखा है सिर्फ हम उसका इम्प्लीमेंटिंग करते हैं, और हम इसका इम्प्लीमेंट करना भी कितना ज़रूरी है ये हमें हम जानेंगे इसमें. वाई रोड सेफ्टी इज इम्पॉर्टेंट इन अवर लाइफ. फर्स्ट आप पॉइंट देख पा रहे हैं, फर्स्ट पॉइंट में लिखा है रिड्यूस द रिस्क ऑफ रोड एक्सीडेंट्स एंड रोड साइड इंजरीज. अगर आपको रोड सेफ्टी के बारे में पूरी नॉलेज है और आप उसे इम्प्लाई कर रहे हैं तो ये आपके रोड एक्सीडेंट्स और रोड साइड इंजरीज की जो रिस्क है वो कम हो जाएगी. रोड सेफ्टी इज अ सेफ्टी मेजर टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ रोड एक्सीडेंट्स एंड रोड साइड इंजरीज बिकॉज ऑफ द मिस्टेक्स ऑफ पीपल व्हाइल ड्राइविंग ऑन द रोड. Now, second is everyone needs to be well aware of the road traffic rules, especially children and young people who are at significant road accident risk. अब मैंने second point भी यही है कि हमें awareness होनी चाहिए traffic rules की, ताकि अगर हमें पता नहीं है traffic rules है, सामने वाले को पता नहीं है तो उससे क्या होगा, अगर एक को भी पता है दोनों को पता होनी चाहिए, that is important. तो उससे हमारे जो road accident की risk है वो बहुत कम हो जाएंगे. Yes. ओके अमन, सो समरी हमने यही है कि रोड सेफ्टी रिस्क हैव बीन इंक्रीज बिकॉज ऑफ द ड्राइवर डिस्ट्रैक्शन ड्यू टू द यूज ऑफ सेल फोन्स और अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस. एज मेरे को लगता है कि आपको मुस्कान ने सब कुछ बता दिया है, तो उसमें हमने यही है कि ड्राइविंग के टाइम हमारे बहुत तरह के डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, या फिर हम व्हीकल्स का मतलब हमारे जो व्हीकल्स है वो अनफिट होते हैं रोड पे लाने के लिए, और हमारे डिस्ट्रैक्शन सेल फोन से भी होती है, ये सब आपको मुस्कान ने बताया होगा. इन सच केसेस ट्रैफिक लॉज और एंड हेल्थ रूल्स हेल्प्स अस टू as a lot to keep away from the road accidents and injury. Road safety measures are the tools that can survive from the expensive traffic fine, serious offenses, removal of a driving license, etc. Pedestrians also know the
rules of walking on the road, like proper use of crosswalks, use of zebra crossing, etc. Any doubts? आप कमेंट भी करके बता सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है. हेलो हेलो, ये सेम है ऑडिबल? हाँ जी, आप ऑडिबल है. ओके ओके, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑल द टीचर्स, ऑल पार्टिसिपेंट एंड स्टूडेंट्स. आई एम शिव, द प्रोजेक्ट मैनेजर ऑफ आईसेफ चैंपियनशिप 2020 बाय द इंडियन रोड सेफ्टी कैंपेन. तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इंडियन रोड सेफ्टी कैंपेन की शुरुआत 2014 में हुई थी बाय द एलुमनी स्टूडेंट्स ऑफ IIT दिल्ली. और अभी ये इंडिया का सबसे बड़ा एक यूथ ऑर्गेनाइजेशन है, यूथ एड ऑर्गेनाइजेशन. IRST करंटली वर्क अक्रॉस पॉलिसी, लॉ, मेडिकल अवेयरनेस, टेक्निकल डोमेन, एंड इट अफोर्ड टू द अटैक द प्रॉब्लम ऑफ 1.5 लाख लीव. इसके साथ ही साथ हमारे साथ 50 शहरों के 40,000 स्टूडेंट्स, 500 से ज़्यादा कॉलेजेस जो है वर्क कर रहे हैं. इसके एज वेल एज हमारे पास यूनाइटेड नेशंस WHO एज वेल एज यूनिटार का भी सपोर्ट है. और अभी पिछले 4 ईयर से वर्क कर रहे हैं एंड जस्ट 2019 में हमने आईसेफ चैंपियनशिप 2020 को लॉन्च किया, जिसके अंदर पूरे भारत से कई सारे टीम्स ने पार्ट लिया है एंड HMR इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने भी इसमें पार्ट लिया था. जस्ट इसकी 2 टीम्स जो है इसके अंदर पार्टिसिपेट की एंड ये दोनों टीम्स की टॉप 50 के लिए सिलेक्ट हुआ है. तो कॉन्ग्रेचुलेशन HMR एज वेल एज दोनों टीम्स को. इसके अलावा अभी जो है जो आप लोगों ने टॉपिक रखा है, हम लोग बेसिकली सोच रहे थे कि इस लॉकडाउन के टाइम पर किस तरीके से हम रोड पे सेफ रह सकते हैं, लोगों को अवेयरनेस कर सकते हैं कि वो रोड पे चले तो सेफ रहें. बेसिकली लॉकडाउन का टाइम था, इसमें रोड एक्सीडेंट्स के इतने मामले नज़र नहीं आए, बट लॉकडाउन के टाइम पर भी आप लोगों ने जस्ट न्यूज़ सुना होगा कि ट्रक से जाते हुए कुछ मजदूरों की डेथ हो गई, बसेस जो है पलट गई, जिसकी वजह से रोड एक्सीडेंट भी सामने आए हैं. लेकिन जो नॉर्मली होता है उससे कम हुआ है इस बार, तो जस्ट ये हमारे लिए थोड़ा सा अच्छा न्यूज़ है. बट अभी भी जैसे जैसे अनलॉक स्टार्ट हुआ फिर से वो सारी चीज़ देखने को मिल रही है. बट हम इसे रोक कैसे सकते हैं? अवेयरनेस सबके पास है, लेकिन रीज़न भी क्या है कि वो उसको ठीक तरीके से फॉलो नहीं करते. तो इसी की वजह से ये जो है प्रॉब्लम्स हो रही है. और जस्ट हमने सोचा था कि किस तरीके से हम लॉकडाउन के टाइम पर कर सकते हैं, तो जस्ट फिर जो भी टॉप 50 टीम सेलेक्ट हुआ है, जस्ट वो लोग सिर्फ एक वेबिनार करवा के अपने अपने लेवल पे रोड सेफ्टी के रिगार्डिंग अवेयर लोगों को कर सकते हैं. एज वेल एज थैंक यू सो मच HMR इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एज वेल एज बोथ ऑफ टीम. हम आशा करते हैं कि आने वाले टाइम पर आप लोग अपना अच्छा रैंक प्राप्त करेंगे और ऑल द बेस्ट टीम. और आने वाले टाइम पर हम क्या करेंगे कि आप लोगों का रैंक भी अनाउंस कर देंगे. एंड थैंक यू सो मच.
हाँ जी हाँ जी, आपने मतलब एकदम सही कहा, क्योंकि अवेयरनेस तो लगभग सबको ही पता है कि रोड के किस साइड चलना है, बट ये होता है कि हम सोच लेते हैं फिर भी एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। उसका रीज़न यही होता है कि जस्ट अब येलो लाइट पे होते हैं, हम सोचते हैं निकल जाएंगे, बट उसी बीच में रोड एक्सीडेंट्स हो जाता है। तो उसका मेन रीज़न यही है कि हम जस्ट 10 मिनट पहले पहुंचने की वजह से अपने आप को उस जगह रख देते हैं जहां से हमारी जान को बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। और अगर किसी के जाने के बाद लोग सोचते हैं जस्ट मैं चला गया तो कोई बात नहीं, लेकिन उसके जाने पर उसकी फैमिली पर भी इफेक्ट होता है कि उसकी फैमिली किस चीज़ से गुजर रही है। बेसिकली अभी 1 मंथ पहले की बात है, मेरा एक फ्रेंड है, तो उसके घर में उसके जीजा जी हैं, तो जस्ट क्या हुआ, उसके जीजा जी एंड उसकी भांजी दोनों ही बाइक पर जा रहे थे, और क्या हुआ, पीछे से एक कार वाले ने हिट किया उन्हें, और क्या हुआ कि जीजा जी की ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। एंड जो भांजी थी उनके दोनों पैर और एक हाथ बहुत ज्यादा तेज से जख्मी हो गया, मतलब क्या वो खराब हो गए। तो इससे पूरी फैमिली पे इफेक्ट हुआ, और मतलब जैसे कि है ये सारी चीजें हो रही है तो हम इनको रोक कैसे सकते हैं, क्योंकि कार वाले ने तो हिट करके भाग गया, अब किसका गलती है, कौन लेगा? अगर कार वाले को पकड़ा भी जाए और उसके बाद उससे कहा भी जाए परमिशन, मतलब उससे भुगतान वगैरह करवा भी लिया जाए, तो भी वो सारी चीजें वापस नहीं आ सकती है ना। अगर किसी को जल्दी पहुंचना है, वो 10 मिनट जल्दी पहुंच के क्या कर लेगा अगर किसी की जान ही नहीं रही? तो ये हमारे लिए जरूरी है कि हम लोग इसका ध्यान रखें और सेफ रहे। आई थिंक अगर आप में से कोई भी अपने को ऐसे इंसिडेंसेस है या कोई भी ऐसे व्यूज हैं जो शेयर करना चाहता है तो आप। हाँ जी, और अवेयर हो नहीं तो आप माइक ऑन करके भी अपने व्यूज शेयर कर सकते हैं जैसे अभी बाकियों ने किया। हेलो, हाँ जी,
आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी हाँ जी। मैं एक बार रास्ते पे जा रहा था, तब मैंने एक एक्सीडेंट देखा था, तो तब मैं छोटा था, बहुत डर गया था, लेकिन जो पास के लोग थे उसको रिकॉर्डिंग फोटोज वो सब में लगे थे, ना कि जाके उसको हॉस्पिटल में भेजे या उसकी मदद करे। सो आज की सोशल मीडिया में जब भी कोई भी चीज हुआ, फॉर एग्जांपल अभी आज कोविड का ब्रेक है, किसी को कोविड आया उसको कैसे पूछने से पहले लोग व्हाट्सएप और फेसबुक पे मैसेज भेज देते हैं। हाँ जी आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, ये हम सबने भी नोटिस किया है कि कहीं भी कोई एक्सीडेंट होता है तो उससे मतलब हॉस्पिटल लेके जाने से पहले लोग वीडियोस एंड फोटोज वगैरह लेनी शुरू कर देते हैं। एंड आई थिंक इस पे भी एक पर्टिकुलर कुछ रूल्स लगाने चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा हम लोगों को सेव कर पाए। और अभी ये लॉकडाउन के टाइम में, कोरोना के टाइम में भी ऐसे ही चल रहा है। हाँ जी एंड हेलो एवरीवन। एंड हमने एक्चुअली अभी ऐसा कुछ है कि रूल्स के हिसाब से अगर आप किसी को हॉस्पिटल लेके भी जाओगे तो आपकी वहाँ पर कुछ डिटेल्स वगैरह नहीं पूछी जाती, बिकॉज कुछ लोग नहीं चाहते हैं उसको लेके कि हम किसी केस में फंस जाएंगे या फिर हमें कोई प्रॉब्लम हो जाएगी पर्सनली। तो आई थिंक अभी के रूल्स के हिसाब से आपकी कोई ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन नहीं होती है, आई गेस राइट। हाँ जी इंसिडेंट्स दैट हैव हैपेंड एंड पीपल आर शेयरिंग, इससे बेहतर है पहले आप माइनर्स को गाड़ी देना बंद कर दीजिए। Parents must be aware and must be educated that they should not give whether two wheeler or four wheeler for any purpose to the minors. Especially people who are not having license should not be allowed on the roads. Because masti mazak mein aisa ho raha hai, chedo unko fast driving and then chasing, all these are happening with the minors only. The young age people, they believe and they want to follow whom they admire without knowing the facts and without caring their life or others' life. And very unfortunate things recently happened, and not very recently, it happened almost 1 year back in Hyderabad. I am speaking from Hyderabad. Four minor boys who are studying engineering, and they were completely drunk, and they were driving a car, and miserably they hit a vehicle. Because of that, one family got totally disaster. मतलब वो गाड़ी में जो जा रहा था, तीन गाड़ियों को हिट कर दिया वो लोग। All three vehicles, all three cars were belonging to the same family. Because one of the members of the family is leaving to America, so all these family members are going to give send off to them, to that person. And जो जा रहा था अमेरिका वो तो मर गया। उनका पिताजी और एक छोटी बेटी 8 साल की थी वो भी मर गई, एंड वन ऑफ द ब्रदर्स वाइफ वाज डेड ओनली बिकॉज ऑफ दीज फोर माइनर्स हु वर ड्रंक एंड दे सेलिब्रेटेड समथिंग फॉर सम सक्सेस दैट दे हैड एंड दे वर ड्राइविंग ऑन द रोड विदाउट बॉदरिंग
that they are fully drunken. There was no case and nothing was done. And the entire family was shattered even today. And that little girl of 8 years old suffered a lot before, it was not a spot death. She struggled for 8 days, 10 days. But nobody can save her life. And her granny was died. And her mother was, co-sister kind of a thing. So she was dead. Almost 3 to 5 members of the family were expired. Only because of these 4 minors, he has drove the vehicle. And very interestingly, and many a times, because I being a professor in engineering college, I keep conducting this road safety awareness camp in my college as a part of my NSS, because I am NSS program officer too. Because in engineering college, we get only minor people. It's a women's college. Even then, I conduct 1 week or 2 days awareness program in my college just to make people aware. So police department will come and do that, not we do on our own. So concerned people will come and do it. And repeatedly, I keep telling them, being a police officer, you should have you need to follow strict rules. Rules are there, procedures are there, policies are there, but people are not following it. If I come to know that one minor is driving, a 10-year boy or 10-year girl is driving a vehicle without having license and without authorized, and why can't we stop them? And as an official, they have every right to stop them. But it is not happening. Unless otherwise, we are educated and we feel the responsibility, nobody can stop this. That's what I want to convey. Thank you so much for the opportunity given to me. Thank you so much, ma'am. Your valuable suggestions are really inspiring. And सर जी, वो पेडेस्ट्रियन की बात ही नहीं है सर. इवन ऑन पेडेस्ट्रियन पीपल आर ड्राइविंग देयर व्हीकल्स, दे डोंट वांट टू वेट नियर द सिग्नल, सो दे वांट टू क्रॉस एंड दे वांट टू ड्राइव ऑन द पेडेस्ट्रियन आल्सो. सो देयर इज नो प्लेस फॉर द पेडेस्ट्रियंस. आई एम वेरी सॉरी. इसमें मैं ये भी कहना चाहूंगी, लाइक इनकम्प्लीट नॉलेज भी एक रीजन है. जैसे कि हम रोड सेफ्टी, मतलब रूल्स को हम ये मानते हैं कि अगर हमें बाइक्स और कार चलाना आता है तो, और मतलब इतना पता है कि लाइक हमें रेड लाइट का पता है कि रूल्स हैं, सिंबल्स पता है, लेकिन अगर हम सामने से उनको इम्प्लीमेंट करना नहीं चाहते तो आगे वाला भी करना नहीं चाहेगा. लाइक मतलब हमें कार चलानी आती है लेकिन हम जो दूसरे रूल्स हैं कि ट्रैफिक रूल्स हैं वो फॉलो नहीं करते हैं, तब भी हमारा, हमें ये गलत कर रहे हैं. अगर हम पूरा हमें जितना नॉलेज है उसे इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे, डिस्ट्रैक्शन कर रहे हैं, कंसेंट्रेट नहीं कर रहे ड्राइविंग पे. अगर मतलब हमें खुद पर विश्वास है कि हमें ड्राइविंग आती है, इसके बाद हम कुछ और सेलफोन वगैरह यूज कर रहे हैं तो वो गलत है. खुद पे इतना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए कि हम कार चला लेंगे, मल्टीटास्किंग कर सकते हैं. लाइक हेलो. हाँ जी, हाँ जी. आई एम जीवन फ्रॉम सप्तगिरी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग. आई वांट टू शेयर स्टोरी. यस सर.
So one of my uncle was crossing the road, and yes, a bus was parked in front of him, beside him, and another bus is passing through that bus, and he got hit by that bus. Somebody have told earlier that the people will take photos and videos. That's not completely true, because one of the auto driver, he took my uncle and he admitted my uncle to the hospital. So if we avoid parking the vehicles on the road, we can avoid major accidents, major or minor accidents. Thank you. We have shared our feedback form. It will we would really appreciate if you just fill this feedback form with us, and there is a quiz along with it, and so here is our link. So this was all from our side. अगर आप अभी भी जब तक feedback form complete हो रहा है, अगर आप फिर भी कुछ share करना चाहते हैं तो हम जरूर सुनना चाहेंगे. मैंने दोबारा भी डाला, आप देख सकते हैं. Please share this link in the WhatsApp group too, please. हाँ जी मैम, हम जरूर करेंगे अभी. One more request is, all the youngsters are most of the people nowadays are very busy in social networks. Keep spreading this awareness, keep talking much about this awareness and conduct a campaign. Probably when you keep talking this in volumes and volumes, probably people will realize. And so that our goal will be achieved. It's not that only when incident happened then we keep talking about it. This awareness must be there on regular basis. So people who are active in social networks, keep posting these messages, keep talking about this, keep debating about this. Probably people will realize, and these accidents are the unsafe, or people who are dying because of this. जो भी उनकी क्या बोलते हैं उसको, बिकॉज ऑफ देयर मिस्टेक्स समबडीज लाइफ इज गॉन, सो एटलीस्ट वी कैन सेव द लाइफ ऑफ द पीपल. यस मैम, यू आर एब्सोल्युटली राइट, और हम इसमें आगे भी काम जरूर करना चाहेंगे. Thank you guys.